سلامू अलैह व रहमतुल्लाह व अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाही नमः दुःहो व नस्ताइनुःहो व नस्ताफ़िरुःहो व नमिनुः बीही व नदवक्कलुः अलैह व नाउजुः बिल्लाही मिन शरूर अनफुसिनाव व मिन सिज़ेअती अग्मालीनाह

बनशहदुअ सय व शफिना व मुक्शिदाना व मौलाना मुहम्मदिम बारिक वीम वाली आऊजुबिल्लाम शहीदीम बिस्बिल्लाहान रहीम يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله مولانا العظيم नबीन शाहिदी व शाकी वह रुज मुहमदिनहम्मदिन बिल बिलातअिन बिल्को वसल असद महमदिनफिल वसल अला रोहि महमद इनफिनवा ग्रामीय क़दर मजदद हाजिर मेरे वाजबुल अहतराम बजुर्गो और अज़ीज़ नौजवान साथियों मैंने आपके सामने क़ुरानी मजीद फुर्क़ान हमीद में से एक आयत करीमा तिलावत की है रपज़ुलजलाल से दुआ है कि वो ज़ात बजर को बरतर मुझे इसकी रोशनी में सही सही कहने की और समझाने की तोहफ़ी का ताफर मैं फिर अल्लाह रब्ल की ज़ात इस मुख्तसर वक्त में जो कुछ कहा सुना जाए इस कहने सुनने को महज अपनी रजा के लिए अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए हम सब की निजात और हिदायत का मफफरत का जरिया और सबब बनाए मेरी आज की मुख्तसर गुजारशात का मौजू और अनुमान किसी का मजाक उड़ाना कितना बड़ा गुनाह है यह उन्वान है इसी से मुतक चंद बातें अर्ज करनी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सही सही कहने की समझाने की समझने की अमल करने की तोहफे का फरमा शब रोज में हम न जाने कितने गुनाह और अल्लाह ताला की कितनी नाफ़रमानिये कर लेते हैं लेकिन बाद गुना हम ऐसे करते हैं कि हमें एहसास हो जाता है कि भाई ये हमसे अल्लाह ताला की नाफ़रमानी हो गई गुनाह हो गया इसकी तोबा करनी चाहिए अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए और कितने ही गुनाह हमसे ऐसे हो जाते हैं जिनका गुनाह होना हमें एहसास ही नहीं पता ही नहीं तो जब उनका गुनाह होना हमें एहसास नहीं पता नहीं तो फिर उस पर तोबा भी नहीं उस पर माफी भी नहीं बल्कि उसको हम सही समझते हैं और फिर बास गुना वो हैं जिनकी कबाहत और जिनकी मजम्मत खाल के कायन जलाल ने कुरान में बयान कर दी यानी कितने मजमूम हैं कितने बुरे हैं ये आमान जिनकी अल्लाह इज़्ज़त कुरान में मुज़म्मत बयान फरमा रहे हैं और हमें हुक्म दे रहे हैं कि भाई ये हराम हैं इनसे अपने आप को बचाएं उनमें से एक है दूसरे का मजाक उड़ाना देखें एक है आपस में मिजाह करना इस अंदाज से जिससे थोड़ी दिल लगी हो जाए लेकिन किसी की तहक़ीर या तजरीर या दूसरे की रुसवाई ये ना हो और झूठ भी ना हो यह तो सुन्नत है सवाब है अगर सवाब की नीयत से ऐसा करता है लेकिन एक है कि दूसरे को अपने से कमतर और हकीर समझकर उसकी तहकीर करते हुए उसका मजाक मजा उड़ाना अल्लाह तला हमारी हिफाजत फरमाए आज ये बात बहुत ही आम हो चुकी हमारे दफातर में जो कोई किसी भी एतबार से कमज़ोर होता है तो उसको पकड़ कर उसका मजाक उड़ाया जाता है ख़ानदान में अगर कोई ऐसा आदमी होता है तो और हमें कोई मौजू नहीं मिलता तो उसका मजाक उड़ाते हैं उसकी तजलील करते हैं और वो बेचारा शर्मिंदगी के मारे खिफत महसूस करते हुए सामने बैठने से बचता है कि भाई ये बड़े लोग हैं ये मालदार लोग हैं ये ऊंचे दर्जे के लोग हैं मैं पास बैठूंगा मेरा मजाक उड़ाएंगे अल्लाह पाक ने इसकी सख्त मजम्मत बयान फरमाया और फरमाया कि तुम्हें क्या पता कि जिसका तुम मजाक उड़ा रहे हो वो अल्लाह के यहां तुमसे कहीं बेहतर हो मायन फिदूमिन आतीत जो बात इंसान जबान से कहता है उसको लिख लिया जाता है अब ये जो दूसरे का मजाक उड़ा रहा है तो इसके दिल में किबर है है अपने को उससे बेहतर आला अच्छा समझ रहा है इसलिए उसका मजाक उड़ा रहा है और यह बात नहीं बीमारी है जब फल अंदर से खराब होता है तो उसकी खराबी के असरात बाहर भी आ जाते हैं बाहर से खराब होता है तो लगता है कि निशानी है कि अंदर से खराब है जब बातिन का बिगाड़ हो अंदर में बिगाड़ हो तो उसका इजहार जबान से होता है कभी अंदाज से होता है कभी चाल ढाल से होता है कभी किसी और अंदाज से होता है तो उसका अंदाज हो जाता है ये बातन की खराबी की निशानी है आप वसल्लम ने कुरान पाक ने तो इससे मना फरमाए, फरमाया फरमाया कि ऐसा ना करें आप वसल्लम की मजलिस में आपके घर की मस्तूरात में से किसी खातून ने हजूर अम के सामने एक दूसरी खातून का जिक्र करते हुए यूं इशारा किया यानी फरमाया कि भाई ये जो पस्त कद है छोटे से कद वाली है आप अलैहि वसलम ने वहीं रोक दिया फरमाया खामोश फरमाया खामोश आपने फरमाया ये आपने ऐसा जुमला कहा है कि इस जुमले से पूरी फिजा बदबूदार हो गई और एक रिवायत में है कि ये जुमला इतना बड़ा है कि अगर इसको समंदर में डाल दिया जाए तो पूरा समंदर बदबूदार हो जाए और कड़वा हो जाए अब देखें अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए रोजमर्रा शबो रोज, शब रोज हमसे कितनी इस तरह की बातें होती हैं कितनी इस तरह की चीजें होती हैं जिसमें दूसरों की तहकीर और तजलील होती है आप वसल्लम के सामने से एक शख्स गुजरा आपने इशाद फरमाया कि भाई ये जो शख्स गुजरे हैं, इसके बारे में क्या राय है ये कैसा शख्स है सिहाबी फरमाने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो गरीब सा आदमी है अगर कहीं बैठे तो कोई इसके पास बैठना पसंद ना करे अगर किसी को पैगाम निका भेजे तो इसका पैगाम निका कबूल कोई ना करे और अगर किसी की सिफारिश करे तो कोई इसकी सिफारिश कबूल ना करे आपने फरमाया फिर एक शख्स गुजरा आपने फरमाया इसके बारे में क्या राय है कहा यार अलैहि वसल्लम इसकी तो बड़ी इज्जत है बहुत एहतराम है लोग इसके पास बैठना अच्छा समझते हैं इसकी इस बात मानी जाती है पैगामें निकालते दे तो कबूल किया जाता है आपने इरशाद फरमाया ऐसे लोगों से ज़मीन भर दी जाए ऐसे लोगों से जमीन भर दी जाए सारे के सारे मिलकर भी उस पहले का मुकाबला नहीं कर सकते उस पहले का मुकाबला नहीं कर सकते अल्लाह के यहां मकाम शक्लों सूरतों पर नहीं है इला कुलूबिकुम की मालिक अल्लाह के यहाँ एतबार शक्लो सूरत ज़ाहरी रख रखाव वज़ाक़ा रंग ढंग इन चीजों का नहीं है बल्कि अल्लाह के यहाँ मकाम तो इंसान के बातन का है उसके अंदर में तकवा कितना है आप सल अल्लाह वसलम ने इशाद फरमाया फरमाया कि बाज़ लोग ऐसे हैं जो बज़ाहिर फटे खस्ता लिबास वाले हैं परागंदा बाल हैं और माशरे में कमज़ोर से लोग समझे जाते हैं कमज़ोर से लोग समझे जाते हैं। लेकिन आपने शायद फरमाया कि अल्लाह के यहाँ इतना ऊंचा मकाम रखते हैं कि अगर वो जमीन पर बैठकर अल्लाह पर कसम खा लें तो अल्लाह उनकी कसमों की लाज निभा देते हैं मसलन कसम खाली कि बारिश होगी तो अल्लाह उनकी कस्मों की लाज निभाते हुए बारिश फरमा देते हैं आप सल्लाहसलम है सिबाकर को उम्मत को कुरान ने इस बात की तालीम दी कि किसी की कमज़ोरी को सामने रखकर खाओ जिसमानी कमजोरी हो शक्ल के एतबार से हो बोल चाल के एतबार से हो किसी भी एतबार से हो उसको मतलून करना और उसका मजाब उड़ाना उसका तमस्कुर उड़ाना फरमाए ये अल्लाह ताला के तार नापसंदीदा है और ये इंसान को ना जाने कहां पहुंचा देते हैं फरमाया कि हर मुसलमान का दिल में एहतराम हो और ये समझे कि बज़ाहिर ये ऐसा लग रहा है न जाने अल्लाह ताला के यहां इसका क्या मकाम है हजरत मिस्री मिसरी अलैह बहुत बड़े अल्लाह वाले थे साहिब इलम थे सफ़र करते हुए जा रहे थे रास्ते में एक जगह से गुज़रे पता नहीं था कि भी ये जगह फलाम बड़े की है ये बादशाह की है यह किसी बड़े ज़िम्मेदार की है तो गुजरते हुए वहां से गुजर रहे थे तो उसके लोगों ने हजरत को पकड़ लिया कि आपको पता नहीं ये इलाका जो है ये तो हमारे बड़े का है और मखसूस इलाका है यहाँ से किसी का गुजरना जो है वो सही नहीं है मना है हसन ने फरमाया कि भाई ऐसी कोई निशानी तो थी नहीं को लिखा हुआ हो कि भाई यहाँ से गुजरना मना है तो मैं तो एक आम सा इलाका समझकर और एक आम सा रास्ता समझ करके चला रहा चला गया अब उन्होंने पकड़कर अपने बड़े के पास ले गए और ले जाकर के कहा कि जनाब ये आपके इलाके से यानी आपकी चरागा से आपके मखसूस एरिए से ये गुजरे इन्होंने इतनी बड़ी तसारत की उसको बहुत ही तयश आया और गुस्से में उसका कुत्ता वहां बैठा हुआ था हजरत से मुखातिब होकर के कहने लगा कि आप बेहतर हैं या कुत्ता बेहतर है आप बेहतर हैं या आपसे मेरा कुत्ता बेहतर है यानी निहायत ही हकारत भरे अंदाज से तोहीन आमेज अंदाज से दिल की भड़ास निकालने के लिए अल्लाह ताला माफ़ फरमाए ये क़लिमात कहे कि आप बेहतर हैं या आपसे मेरा कुत्ता बेहतर है हजरत ने थोड़ी देर सर झुका लिया और फिर सर उठा करके फरमाने लगे कि भाई अगर तो मैं इस रुए जमीन से बगैर ईमान के चला गया अगर इस सर ज़मीन से मैं बगैर ईमान के चला गया ईमान मेरे पास ना रहा तो फिर आपका कुत्ता मुझसे बेहतर है और अगर मैं इस दुनिया से ईमान की दौलत लेकर के चला गया अपना ईमान बचा करके चला गया तो फिर मैं आपके कुत्ते से बेहतर हूं बस इतनी बात कही और चलती है। देखो मेरे अजीजों कितनी बड़ी बात है कितनी बड़ी बात है कि फरमाया कि अगर ईमान के साथ मैं चला गया तो मैं कुत्ते से बेहतर और अगर खुदा ना खास्ता अल्लाह हिफाजत फरमाए ईमान से खाली चला गया तो फिर कुत्ता मुझसे बेहतर है तो मेरे अजीजों असल चीज तकवा है ईमान है ईमान में जला तकवे से आएगी और जब अंदर में तकवा होगा तो फिर दूसरा अपने से बेहतर लगेगा हजरत हकीम मत मौलाना अशफ खान भी हजरत के खुलाफा की मजलस थी और भी लोग थे तो हजरत के एक खलीफा ने हजरत को पर्ची भेजी और उस पर लिखा कि हजरत मैं जब आपकी मजलिस में होता हूं तो मुझे यूं लगता है कि सबसे कमतर मैं ही हूं सब मुझसे अच्छे हैं मुझे यूं लगता है मुझे यूं लगता है जब मैं आपकी मजलिस में बैठता हूं तो उस वक्त मेरी कैफियत मेरे बातन की कैफियत यह होती है कि जितना भी मजमा यहां बैठे हैं वो सब मुझसे अच्छा है मैं सबसे कमतर हूं हजरत ने उस पर्ची पर लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी यही कैफियत होती है कि जब मैं मजलिस में होता हूं तो मैं यूं मेरे दिल में यूं होता है कि ये सब मुझसे अच्छे हैं मैं सबसे कमतर हूं मेरे अजीजों जब आदमी दूसरे को अपने से अच्छा बरतर फायक आला समझता है तो फिर उसकी इज्जत और एहतराम करता है फिर उसकी तहकर तजलील नहीं करता मजाक नहीं उड़ाता हजरत इमाम मालिक रमोत बहुत बड़े मुहदस थे और जब हदीस बयान किया करते उस वक्त अगर बादशाह भी आ जाता तो कभी उठते नहीं थे उठते नहीं थे बस बैठे और वकार रहे और वक़ार से हदीस पढ़ाए एक दिन हदीस पढ़ाते हुए हजरत अब्दुल्लह बिने मुबारक रहमत लशरीफ ले आए हजरत अब्दुल्ल बबिन मुबारक रहमत अलैह इमाम बुखारी के उस्ताद थे ये तशरीफ ले आए जब तशरीफ लाए इमाम मालिक रहमत आल उठकर खड़े हो गए उठकर खड़े हो गए गले लगाया और अपने बराबर में अपनी मसनत पर बिठाया और फिर हदीस का दर्स देना शुरू कर दिया जब हदीस का दर्स देते तो किसी किसी मौके पर हस अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह आल की तरफ देखते कि भाई इस हदीस में आप क्या फरमाते हैं यानी इस हदीस के बारे में मेरे इल्म में तो ये ये चीजें हैं आपके आप के पास भी कुछ है अब हजरत के सामने बहुत बड़ा मजमे है हदीस पढ़ने वालों का शागिर्द हैं हज अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह नहायत ही ऐसा आवाज से इस तरह से कि जैसे सरगोशी करते हैं हजरत को बताते फरमाते कि मेरे इलम में इस हदीस के बारे में ये ये है ऊंची आवाज़ से बात ना करते ताकि हजरत की खिफत ना हो तलाबा के सामने तलाबा के जहन में ये ना आए कि हमारे उस्ताद जो हैं उन वो तो कमज़ोर हैं और ये इतने बड़े आलम इस तरह से इज्जत मेरे अजीजों ये एहतराम हम में से हर एक मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान का हक है अल्लाह ताला हमें इस पर अमल की तोहफा